अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं मौजूद हूँ अपने सिटी हाउसिंग सियालकोट के प्रोजेक्ट में, जो 5 मरला एमरेट्स डिज़ाइन हम बना रहे हैं। आप देख सकते हैं मेरे पीछे ग्राउंड फ्लोर का लेंटर कंप्लीट हो चुका है और फर्स्ट फ्लोर की जो चुनाइयाँ हैं वो इन प्रोग्रेस है। जो आज हमारा टॉपिक है उसी टॉपिक की तरफ आते हैं कि हम अपने ग्रे स्ट्रक्चर में कौन सा मटीरियल इस्तेमाल करते हैं, कौन से ब्रांड का इस्तेमाल करते हैं और हमारा जो ग्रे स्ट्रक्चर का रेट है वो क्या है। तो जी चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। तो स्टार्ट से लेकर एंड तक मैं आपको बताऊंगा कि ग्रे स्ट्रक्चर में हम कौन सा मटेरियल इस्तेमाल करते होते हैं। बात करते हैं खुदाइयों से, तो खुदाइयों में आपको पता है सिर्फ डिगिंग ही होती है और कितना हम डीप जाते हैं 2.5 फुट 2.5 फुट तक हम मेन रोड लेवल से डीप जाते हैं। उससे एक्स्ट्रा जो होती है वो कस्टमर को अलग से पे करना पड़ता है। और उसके बाद खुदाइयाँ करने के बाद हम एंटी टर्माइट प्रूफिंग स्प्रे करते हैं ताकि दीमक जो है वो आपके वुडवर्क को ख़राब ना करे कल को। उसके बाद हम फाउंडेशन पे आ जाते हैं। स्ट्रिप फाउंडेशन में हम सरिया और कंक्रीट, क्योंकि कंक्रीट की बनती है स्ट्रिप फाउंडेशन, तो सरिये की अगर हम बात करें तो आपको हम 60 ग्रेड मुगल, सुप्रीम, इत्तेफाक, अमरेली और FF स्टील, जो कि बेहतरीन पाकिस्तान में कंसीडर किए जाते हैं स्टील, ये वाले स्टील हम इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद अगर हम मटेरियल की बात करें ईंट की, क्योंकि ईंट जो है वो एक मेन मटेरियल कंसीडर किया जाता है घरों की ग्रे स्ट्रक्चर वर्क में। आप देख भी सकते हैं, मैं आपको अपने मटेरियल का भी विजिट कराऊंगा। ईंट आप देख सकते हैं, अव्वल ईंट हम इस्तेमाल करते हैं फाउंडेशन से लेकर एंड तक। जो उसके बाद सबसे मेन मटेरियल जैसा सरिया मैंने बताया आपको। उसके बाद बजरी की अगर हम बात करें तो सरगोदा की हम बजरी इस्तेमाल करते हैं, जिसमें जो रेड पार्टिकल हैं वो बहुत ही कम होते हैं और ग्रे जो एक प्लस ग्रेड कंसीडर किया जाता है 4 इंच डाउन, वो वाला हम बजरी इस्तेमाल करते हैं। रेत की अगर हम बात करें तो रेत कहाँ पे इस्तेमाल होती है, रेत चुनाई में, प्लस्तर में, कंक्रीट में इस्तेमाल होती है। तो मोटी रेत जो लारसपुर रेत आती है वो हम इस्तेमाल करते हैं। बारीक रेत इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि उसमें जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा होती है और स्ट्रेंथ जो है वो कमज़ोर कर देती है। उसके बाद आ जाएँ चौकाट पे, तो चौकाट हम जस्सी की लगाते होते हैं 16 गेज। चौकाट बताने के बाद मैं आप सीमेंट पे आऊँगा। तो सीमेंट जो हम इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान में 4-5 ब्रांड बहुत अच्छे हैं, बाकी भी अच्छे होंगे, मैं हम उनको डिग्रेड नहीं करते। उसमें DG, मैपल लीफ, पायनियर और उसके अलावा आपको बेस्ट वे भी किसी हद तक आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये वाले जो ब्रांड हैं सीमेंट के, इनकी जो स्ट्रेंथ होती है वो पूरी होती है। तो हम अपने प्रोजेक्ट्स में ये वाले जो सीमेंट है वो इस्तेमाल करते होते हैं। उसके बाद अगर हम आ जाएँ सीवरेज पे, सीवरेज और इलेक्ट्रिकल के पाइप पे, तो बिजली का जो पाइप हैं वो हम GM के इस्तेमाल करते हैं, जो कि लेंटर में डाले जाते हैं और फिर चुनाइयों में भी डाले जाते हैं। उसके बाद अगर सीवरेज की बात करें तो PVC पाइप, UPVC पाइप, PPRC पाइप, वो पाकिस्तान में इस टाइम सबसे जो बेहतरीन ब्रांड कंसीडर किया जाता है वो पॉपुलर है। तो अपने प्रोजेक्ट्स में हम पॉपुलर के ही पाइप इस्तेमाल करते हैं। सीवरेज का काम कंप्लीट करने के बाद हम उस पूरे काम की टेस्टिंग करते हैं, हाइड्रोस्टैटिक टेस्टिंग करते हैं। उसके बाद जो है अपने प्रोजेक्ट को हैंड ओवर करते हैं अपने कस्टमर को। उसके बाद अगर वर्कस्कोप पे आ जाएँ तो जो विंडोज़ में सिक्योरिटी ग्रिल्स लगती हैं वो कस्टमर है वो प्रोवाइड करता है, हम उसको इंस्टॉल करके देते हैं। जो कच्चे हैं फ्लोर के वो करके देते हैं, सेप्टिक टैंक बना के देते हैं। रूफ ट्रीटमेंट की बात करें तो हम 2 ऑप्शन देते हैं और साथ साथ मैं आपको प्रोजेक्ट अपना दूसरा भी विजिट करता हूँ। एक तो ये है जो कि हमारा फर्स्ट फ्लोर की तरफ है, सेकंड आप इस तरफ आ जाए, स्पेनिश डिज़ाइन घर एक्सटेंशन में हमारा मौजूद है। तो ये भी आप देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, आपको डिटेल में इस प्रोजेक्ट का भी बताया गया है। रूफ ट्रीटमेंट की बात करें तो रूफ ट्रीटमेंट में हम 2 ऑप्शन देते हैं, टसू टाइल या फिर मार्बल। मार्बल के बाद रगड़ाई और पॉलिश वगैरह वो भी करके देते हैं। उसके बाद सारा मैं आपको बता चुका हूँ, किचन शेल्फ बना के देते हैं RCC। उसके बाद RCC स्टेयर्स होती हैं हमारी। और वर्कस्कोप की बात करें ग्रे स्ट्रक्चर में हमारा क्या क्या आता है, जैसा कि आप देख सकते हैं मोल्डिंग भी हमने की हुई है। अंदर बाहर से प्लस्तर, चुनाइयाँ, फाउंडेशन, मेन गेट लगा कर देना, प्रोवाइड करना कस्टमर की जिम्मेदारी होती है। सिक्योरिटी ग्रिल लगा के देना, प्रोवाइड करना कस्टमर की जिम्मेदारी होती है। बाकी सारा काम हम करके देते हैं, जिसमें जैसे आप बताया फाउंडेशन से लेकर टॉप तक आपको मुमटी वगैरह भी इसमें बना कर देते हैं। तो अगर आपने घरों की कंस्ट्रक्शन करवानी है तो स्कोप ऑफ वर्क और ब्रांड ऑफ मटेरियल ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। तो पूरे पाकिस्तान में आप हमसे घरों की कंस्ट्रक्शन करवा सकते हैं। हमारा जो करंट रेट आज 29 जून 2024 के हिसाब से 2350 रुपये पर स्क्वायर फुट के हिसाब से हम चार्ज कर रहे हैं। और बाकी अगर आपने हमारे प्रोजेक्ट विजिट करने हैं तो उसके लिए आप लाहौर, सियालकोट, फैसलाबाद, सरगोदा, इस टाइम करंटली इन 4 सिटीज़ में हमारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं। बाकी फैसलाबाद,
इस्लामाबाद में हम डिलीवर कर चुके हैं, वो ऑलरेडी हमारे डिलीवर हो चुके हैं। करंटली इन सिटीज़ में है। अगर आपने प्रोजेक्ट विज़िट करने हैं तो पहले प्रोजेक्ट विज़िट करें, उसके बाद हमें अपने कॉन्ट्रैक्ट दें और हमारे साइट प्रोजेक्ट विज़िट करें। बाकी किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं।